नमस्कार आपण को मो चैनल रे बहुत बहुत स्वागत। आज मु आपण मान सहित शेयर करी एक चार रेसिपी जहाँ आयुर्वेदिक चा अटे। यह को पीले ठंडा सर्दी काश एवं ज्वर आराम मिले। एही शीत दिन रे एही चा आम देह पई बहुत लाभकारी होई थाए। चलंतु आरंभ करिबा आज रेसिपी। एही चा पई व्यवहार करा जाउथवा समस्त जिनिस आम घरे ही मिली थाए। एही चा बनवा पाई मु नेइची 4टी तुलसी पत्र, अधा इंची अदा, 2टी लवंग, 4टी गोलमरच गुंड, एक छोट डालचीनी, आउ गोटे चमच महू, आउ गोटे ग्लास पानी। प्रथमे आमे गोटे ग्लास पानी ढाली दबा। सेई पानी रे आमे महू को छाड़ी आउ सब जिनिस पकेई दबा। डालचीनी, तुलसी पत्र, अदा को छेचिकी पकेईची, लवंग और गोलमरच गुंड पकेदबा। यह पर गैस ऑन करी आमे ए पानी को फुटिबा को छाड़ी दबा। यार क्वांटिटी आमे अधा रखिबा। पानी फुटी अधा ग्लास हो गले आमे गैस बंद कर दबा। या पर आमे ताकू छाणी दबा। एही चा को आमे सकाळे एवं संध्या बेले थरे थरे पीले आमर समस्त प्रकार काश, ठंडा एवं ज्वर रु आमको आराम मिले। यह को एही परी पी परिबे, नहले एथरे महू मिसे पी परिबे। या को मैं कप को ढाली देवी। गोटे कप चा रे मु एबे गोटे चमच महू मिसोची। एही चा को दिन को 2 थर पीले सकाळे और संध्या बेले ठंडा सर्दी काश छिंक एवं ज्वर होई न थाए। आशा करुच्ची आपन को वीडियोटी भल लागिबो। वीडियो भल लागले लाइक करिवे, शेयर करिवे एवं मो चैनल को सब्सक्राइब करबा भूलिबे नाही। पुणी थरे देखा आउ एक नुआ वीडियो रे। रहिली, धन्यवाद।